अस्सलाम जनाब, ये डॉक्टर रंधावा भाई हैं गिलगित सिटी में। तो गिलगित सिटी में मेन था इंडियन आर्मी कैप्चर्ड MiG-21 ऑफ इंडियन एयरफोर्स शॉट डाउन बाय पाकिस्तान एयरफोर्स शाहीन ऑन 26 Feb 2019 है 2019 में। ये तो अभी रिसेंटली ही इन्हीं के कैप्चर किया है और कोई ज़्यादा पुराना नहीं है, छोटा सा ये, इतना बड़ा भी नहीं है। हाँ बस सही है। बट क्रेडिट गोज़ टू पाक आर्मी, लव पाक आर्मी जिंदाबाद। डॉक्टर रंधावा हिच हाइक अक्रॉस पाकिस्तान, और जो सेफली हिच हाइक कर रहा हूँ इसमें बहुत सारी कंट्रीब्यूशन ऑब्वियसली पाकिस्तानी अदारों की है। अल्हम्दुलिल्लाह इतना पुरसकून पुरअमन पाकिस्तान, सेफ़ पाकिस्तान, पाक पाकिस्तान, सेफ़ पाकिस्तान।